Ah oh, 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 oh. ईमान फरोशों की तारीखी अदब छठा पाठ मुसनिफ फौज के छैमों से थोड़ी दूर लड़कियों के लिए खैमा नस्ब किया जा रहा था वहाँ से कोई सौ कदम दूर जख्मी कैदियों के खेमे थे वहाँ भी एक खेमा गाड़ा जा रहा था और छह नए जख्मी कैदी जमीन पर लेटे हुए थे लड़कियां उनकी तरफ देख रही थी दोनों खैमे खड़े हो गए लड़कियां अपने खेमे में चली गई और जख्मियों को उनके अपने खैमे में ले गए एक संतरी लड़कियों के खेमे के बाहर खड़ा हो गया लड़कियों के लिए खाना आ गया जो उन्होंने खा लिया फिर एक लड़की खेमे से निकलकर उस खेमे की तरफ देखने लगी जिसमें नए छह जख्मी कैदियों को ले गए थे उसके चेहरे पर घबराहट और खौफ का कोई तासर नहीं था संतरी ने उसे देखा और उसने संतरी को देखा लड़की ने मुस्कुराकर इशारा किया कि वो जख्मियों के खैमे की तरफ जाना चाहती है संतरी ने सरहेला कर उसे रोक दिया लड़कियों को खेमे से दूर जाने या किसी से मिलने की इजाजत नहीं थी लड़कियों और जख्मियों के खेमों के दरमियान बहुत से दरख्त थे बाई तरफ मिट्टी का एक टीला था जिस पर झाड़िया थी सूरज गुरूब हो गया फिर रात तारीख होने लगी कैम के गुल गपाड़े नीम गालिब आने लगी और फिर जख्मियों के करहाने की आवाज़ें रात के सुकूत में कुछ ज्यादा ही साफ सुनाई देने लगी दूर परे बहरे रूम का शोर दबी दबी मुसलसल गूंज की तरह सुनाई दे रहा था सलाहुद्दीन अयूबी के उस जंगी कैंप में जागने वालों में चंद एक संतरी थे या वो जख्मी कैदी जिन्हें जख्म सोने नहीं देते थे यह सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे के अंदर दिन का समा था वहाँ किसी को नींद नहीं आई थी सुल्तान अयूबी के तीन सालार उसके पास बैठे थे और हर मुहाफिज दस्ता बेदार था सुल्तान अयूबी ने एक बार फिर कहा अली बिन सुफियान अभी तक नहीं आया उसके लहजे में तशवीश थी उसने कहा उसका कासिद भी नहीं आया अगर कोई गड़बड़ होती तो इतना आ चुकी होती एक सालार ने कहा मालूम होता है वहाँ सब ठीक है। उम्मीद तो यही रखनी चाहिए सलाउद्दीन अयूबी ने कहा लेकिन पचास हजार के लश्कर ने बगावत कर दी तो संभालना मुश्किल हो जाएगा वहाँ हमारी नफरी डेढ़ हजार सवार और दो हजार सात सौ प्यादाए उनके मुकाबले में सौडानी बेहतर और तजुर्बाकार कार अस्करी है और तादाद में बहुत ज्यादा नाजी और उसके साजिशी टोले के खात्मे के बाद बगावत मुमकिन नजर नहीं आती एक और सालार ने कहा क्यादत के बगैर सिपाही बगावत नहीं करेंगे पेशबंदी जरूरी है सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा लेकिन अली आ जाए तो पता चलेगा कि पेश बंदी किस किस्म की की जाए सलेबियों के रोकने के लिए तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी खुद आया था लेकिन दारुल हुकूमत में सोडानी फौज की बगावत का खतरा था अली बिन सूफियान को सुल्तान अयूबी ने वही छोड़ दिया था ताकि वो सोडानी लश्कर पर नजर रखे और बगावत को अपने खूस से दबाने की कोशिश करे उसे अब तक सलाउद्दीन अयूबी के पास आकर वहाँ के अहवाल व कवायद बताने थे मगर वो नहीं आया था जिससे सुल्तान अयूबी बेचैन हुआ जा रहा था वो जब अपने सालारों के साथ काहिरा की सूरत हाल के मुतालिक बातें कर रहा था उसका तमाम कैम्प गहरी नींद सो चुका था मगर वो सातों लड़कियां जाग रही थी जिन्हें सुल्तान अयूबी ने पना में ले लिया था एक बार संतरी ने खेमे का पर्दा उठा कर देखा अंदर दिया जल रहा था पर्दा हटते ही लड़कियां खराटे लेने लगी संतरी ने देखा कि वो पूरी साथ है और सो रही है तो उसने पर्दा गिरा दिया और खेमे के साथ लग कर बैठ गया खेमे के पर्दे के साथ जो लड़की थी उसने नीचे से पर्दा जरा ऊपर उठाया पर्दा आहिस्ता से छोड़कर उसने साथ वाली के कान में कहा बैठ गया है सात वाली ने अगली लड़की के कान में कहा बैठ गया है और इस तरह कानों कानों सातों लड़कियों तक पहुँच गई के संतरी बैठ गया है एक लड़की जो खेमे के दूसरे दरवाजे के साथ थी आता से उठ बैठी और बिस्तर से निकल गई बिस्तर जमीन पर बिछे थे उसने ऊपर लेने वाले कंबल इस तरह बिस्तर पर डाल दिए जैसे उनके नीचे लड़की लेटी हुई है वो पर सरकती खेमे के दरवाजे तक गई पर्दा हटाया और बाहर निकल गई। बाकी छह लड़कियों ने आस्ता आहिस्ता खराटे लेने शुरू कर दिए संतरी को मालूम था कि समुंदर से बचकर निकली हुई पना गजीन लड़की आए कोई खतरनाक कैदी तो नहीं वो बैठ कर उगता रहा लड़की दबे पाओ इसी रुख पर टेली की तरफ चलती गई जिस रुख से उसके और संतरी के दरमियान खैमा हाइल रहा टीले के पास पहुँच कर उसने उस खैमे का रुख कर लिया जिसमें छह नए कैदी रखे गए थे रात तारीख थी वहाँ कुछ दरख्त थे संतरी अब उधर देखता भी तो उसे लड़की नजर न आती लड़की बैठ गई और पाओ पर सरक सरक कर आगे बढ़ने लगी आगे रेत की ढेरिया सी थी वो उनकी ओट में सरकती हुई खेमे के करीब पहुँच गई मगर वहाँ एक संतरी टहल रहा था लड़की एक ढेरी के पास लेट गई संतरी उसे सिया साए की तरह नजर आ रहा था वो दो संतरियों के दरमियन थी एक उसके अपने खैमे का और दूसरा जख्मियों के खैमे का उसे डर ये था कि जख्मियों का संतरी उसकी तरफ आ गया तो वो पकड़ी जाएगी बहुत देर इंतजार के बाद संतरी दूसरे जख्मियों की तरफ चला गया लड़की हाथों और घुटनों के बल चलती खेमे तक पहुंच गई और पर्दा उठाकर अंदर चली गई। अंदर अंधेरा था दो तीन जख्मी आिस्ता आता करा रहे थे शायद उनमें से किसी ने खेमे का पर्दा उठता देख लिया था उसने नहीं आवाज में पूछा कौन है लड़की ने मुंह से शी की लंबी आवाज निकाली और सरगोशी में पूछा रॉबिन कहा है उसे जवाब मिला उधर से तीसरा लड़की ने तीसरे आदमी के पांव हिलाए तो आवाज आई कौन है लड़की ने जवाब दिया मूबी रॉबिन उठ बैठा हाथ लम्बा करके लड़की को बाजू से पकड़ा और उसे अपने बिस्तर में घसीट लिया उसे अपने पास लिटाकर कर ऊपर कंबल डाल दिया बोला संतरी ना आ जाए मेरे साथ लगी रहो उसने लड़की को अपने साथ लगा लिया और कहा मैं इस इत्तेफाक पर हैरान हो रहा हूँ कि हमारी मुलाकात हो गई है ये एक मौजज़ा है जिससे जाहिर होता है कि खुदा यसु मसीह को हमारी कामयाबी मंजूर है हमने बहुत बुरी शिकस्त खाई है लेकिन ये सब धोखा था ये वही जख्मी कैदी था जो दूसरों से अलग थलग और चेहरे मोरे और जिसम से मामूली सिपाही नहीं बल्कि आला रुतबे का लगता था सलाउद्दीन ने भी कहा था ये कोई मामूली सिपाही नहीं है उस पर नजर रखना अली बिन सुफियान उससे तफीश और तहकीकात करेगा तुम कितने कुछ जख्मी हो लड़की ने उससे पूछा कोई हड्डी तो नहीं टूटी मैं बिल्कुल ठीक हूँ रॉबिन ने जवाब दिया खराश तक नहीं आई उन्हें बताया है कि अंदर की चोटें है और सीने के अंदर शदीद दर्द है लेकिन मैं बिल्कुल तंदुरुस्त हूँ फिर यहाँ क्यूँ आ गए लड़की ने पूछा मैंने बहुत कोशिश की कि मिस्र में दाखिल हो जाओ और सौदानी लश्कर तक पहुंच सकूं, लेकिन हर तरफ इस्लामी फौज फैली हुई है कोई रास्ता नहीं मिला इन पांच जख्मियों को इकट्ठा किया और उनके साथ जख्मी बनकर यहाँ आ गया अब फरार की कोशिश करूँगा जो अभी मुमकिन नजर नहीं आती उसने जरा गुस्से से कहा मुझे दो सवालों का जवाब दो अयूबी को मैंने जिंदा देखा है क्यों? क्या तीर खत्म हो गए थे या वो हराम खोर हो गए है? और दूसरा सवाल ये है कि तुम सात की सात लड़कियां मुसलमानों की कैद में क्यों आ गई? क्या वो पांचों मर गए या भाग गए है? वो जिंदा है रॉबिन मूवी ने कहा तुम कहते हो कि खुदा यसु मसीह को हमारी कामयाबी मंजूर है लेकिन मैं कहती हूँ कि हमारा खुदा हमें किसी गुना की सजा दे रहा है सलाहुद्दीन इसलिए जिंदा है कि तीर उसके पाओ के दरमियान रेत में लगा था क्या तीर किसी लड़की ने चलाया था रॉबिन ने पूछा क्रिस्टोफर कहा था उसी ने चलाया था मगर क्रिस्टोफर का तीर खता गया रॉबिन ने हैरत से तड़प कर पूछा वो क्रिस्टोफर जिसकी तीर अंदाजी ने शाह को हैरान कर दिया और उसकी जाती तलवार इनाम में ली थी यहाँ आकर उसका निशाना इतना चूक गया कि छह फुट लंबा और तीन फुट चौड़ा सलाउद्दीन अयूबी उसके तीर से बच गया बद वक्त के हाथ डर से काट गए होंगे फासला ज्यादा था मुबी ने कहा और क्रिस्टोफर कहता था कि तीर कमान से निकलने ही लगा था खुली हुई आँख में मच्छर पड़ गया इसी हालत में उसका तीर निकल गया फिर क्या हुआ जो होना चाहिए था मुबी ने कहा सलाउद्दीन अयूबी साहिल पर गया था तो उसके साथ तीन कमांडर थे और चार मुहाफिजों का दस्ता था वो हर तरफ फैल गए ये तो हमारी खुशकिस्मती थी कि इलाका चट्टानी था क्रिस्टोफर बचकर निकल आया और फिर हमें इतना वक्त मिल गया कि तुर्किश और कमान रेत में दबाकर ऊपर ऊंट बैठा दिया सिपाही आ गए तो ने उन्हें बताया कि वो पांचों मराकिश के ताजिर है और ये लड़कियां समुन्दर से निकलकर हमारी पना में आई है मुसलमान सिपाहियों ने हमारे सामान की तलाशी ली उन्हें तिजारती सामान के सिवा कुछ भी ना मिला वो हम सबको सुल्तान अयूबी के सामने ले गए हमने ये जाहिर किया कि हम सिसली की जबान के सिवा और कोई जबान नहीं जानती क्रिस्टोफर ने अयूबी से कहा कि वो हमारी जबान जानता है हम सातों लड़कियों ने चेहरों पर घबराहट और खौफ पैदा कर लिया मूबी ने रॉबिन को वो सारी बातें सुनाई जो सुल्तान अयूबी के साथ हुई थी ये सात लड़कियां और पांच आदमी जो मराकशी ताजिरों के भेष में थे हमले से दो रोज पहले साहिल पर उतारे गए थे पांचों आदमी सलेबियों के कार जासूस और और कमांडो थे लड़कियां भी जासूस थी जासूसी के अलावा उनके जुम्मे ये काम भी था कि मुसलमान सालारों को अपने जाल में फांसे वो खूबसूरत तो थी उन्हें जासूसी और जहनों की कारी की खास ट्रेनिंग दी गई थी उस ट्रेनिंग में अदाकारी खास तौर पर शामिल थी पांच मर्दों का ये मिशन था कि को खत्म करना और नाजी के साथ रखना ये लड़कियां मिस्र की जबान रवानी से बोल सकती थी लेकिन उन्होंने जाहिर नहीं होने दिया रॉबिन उस शोबे का सरबरा था उसे नाजी तक पहुंचना था मगर सलाउद्दीन अयूबी और अली बिन सुफियान की चाल ने यहाँ के हालात का रुख ही उल्टा कर दिया क्या तुम सलाउद्दीन अयूबी को जाल में नहीं फॉँच सकती रॉबिन ने पूछा अभी तो यहाँ पहली रात है मुबी ने कहा उसने हमारे मुतालिक जो फैसला दिया है अगर वो सच्चे दिल से दिया है तो उसका मतलब यह है कि वो मर्द नहीं पत्थर है अगर उसे हमारे साथ कोई दिलचस्पी होती तो किसी एक लड़की को अपने खेमे में बुला लेता उसे कत्ल करना भी आसान नहीं वो एक ही बार साहिल पर आया था मगर तीर खता गया वो सालारों और मुहाफिजों के नरगे में रहता है इधर एक संतरी हमारे सर पर खड़ा है और महाफिजों के पूरे दस्ते ने सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे को घेर रखा है वो पांचों कहा है। ने कहा थोड़ी दूर है मुबी ने जवाब दिया वो अभी यही रहेंगे सुनो मुबी, रॉबिन ने कहा इस शिकस्त ने मुझे पागल कर दिया है मेरे जमीर पर इतना बोझ आ पड़ा है जैसे इस शिकस्त की जिम्मेदारी मुझ पर आयद होती है स्लेब पर हाथ रख कर हल्फ तो सबसे लिया गया है लेकिन एक सिपाही के हल्फ में और मेरे हल्फ में जमीन और आसमान जितना फर्क है मेरे रुतबे को सामने रखो मेरे फराइज को देखो आदि जंग मुझे जमीन के नीचे से और पीठ के पीछे से वार करके जीतनी थी मगर मैं और तुम सात और वो पांच अपना फर्ज अदा नहीं कर सके मुझसे ये स्लेब जवाब मांग रही है उसने गले में डाली हुई स्लेब हाथ में लेकर कहा मैं इसे अपने सीने से जुदा नहीं कर सकता उसने मूबी के सीने पर हाथ फेर कर उसकी स्लेब हाथ में ले ली और कहा तुम अपने माँ बाप को धोखा दे सकती हो इस स्लेब से आके नहीं चुरा सकती उसने जो फर्ज तुम्हें सौंपा है वो पूरा करो खुदा ने तुम्हें जो हुस्न दिया है वो चट्टानों को फाड़ कर तुम्हे रास्ता देगा मैं तुम्हें फिर कहता हूँ कि हमारी अचानक और गैर मुतव मुलाकात इस बात का सबूत है कि हम कामयाब होंगे हमारे लश्कर बहरे रूम के उस पार इकट्ठे हो रहे है जो मर गए सो मर गए जो जिंदा है वो जानते है की शिकस्त नहीं धोखा था तुम अपने खैमे में वापिस जाओ और उन लड़कियों से कहो के खैमे में न पड़ी रहे बार बार सलाउद्दीन अयूबी से मिले उसके सालारों से मिले बेतकल्लुफी पैदा करे मुसलमान हो जाने का जासा दे आगे वो जानती है कि उन्हें क्या करना है सबसे पहले तो ये मालूम करना है कि ये हुआ क्या मूभी ने कहा सौडानियों ने हमें धोखा दिया है मैं यकीन के साथ कुछ नहीं कह सकता रॉबिन ने कहा मैंने हमले से बहुत पहले मिस्र में फैलाए हुए अपने जासूसों से जो मालूमात हासिल की थी वो ये है कि सलाउद्दीन अयूबी को सौडानियों के पचास हजार मुहाफिज लश्कर पर भरोसा नहीं हालांकि ये मुसलमानों के वासराए मिस्र की अपनी फौज है अयूबी ने आकर मिस्री फौज तैयार कर ली है सौडानी उसमें शामिल नहीं होना चाहते उनके कमांडर नाजी ने हमसे मदद तलब की थी मैंने उसका खत देखा था और मैंने तस्दीक की थी कि खत खतनाजिक है और इसमें कोई धोखा नहीं मगर हमारे साथ हमारी तारीख का सबसे बड़ा धोखा हुआ है मुझे ये मालूम करना है ये कैसे हुआ किसने किया मैं चान बीन किए बगैर वापिस नहीं जा सकता शाह आगिस्टस ने बड़े फक्र से कहा था कि मैं मुसलमानों के घरों के अंदर के भेद मालूम करके उनकी बुनियादें हिला दूंगा अब तसुर करो मुबी। शहनशाह के दिल पर क्या गुजर रही होगी वो मुझे सजाए मौत से कम क्या सजा देगा? सलेब का कहर मुझ पर अलग नाजिल होगा मैं सब जानती हूँ मुबी ने कहा जज्बाती बातें न करो अमल की बात करो मुझे बताओ मैं क्या करूं रॉबिन के आसाब पर अपना फर्ज और शिकस्त का एहसास इस हद तक गालिब था कि उसे ये भी एहसास नहीं था कि मूवी जैसी दिलकश लड़की जिसके एक एक नक्श और जिस्म के अंग अंग में शराब का तिलिस्म भरा हुआ था उसके सीने से लगी हुई है और उसके रेशम जैसे मुलायम और लंबे बाल उसके आधे चेहरे को ढापे हुए है रॉबिन ने उन बालों के लिम्स को जरा महसूस किया और कहा मुभी तुम्हारे ये बाल ऐसी मजबूत जंजीरे हैं, जो सलाहुद्दीन अयूबी के गर्द लिपट गई, तो वो तुम्हारा गुलाम हो जाएगा लेकिन तुम्हें सबसे पहले जो काम करना है वो ये है कि क्रिस्टोफर और उसके साथियों से कहो कि वो ताजिरों के भेष में नाजी के पास पहुँचे और मालूम करे कि उसके लश्कर ने बगावत क्यों नहीं की और ये राजफाश फाश किस तरह हुआ के उससे फायदा उठा कर सलाउद्दीन अयूबी ने गिनती के चंद एक दस्ते घात में बैठा कर हमारी तीन अफवाज का बेड़ा गर्क कर दिया और उन्हें ये भी कहो कि मालूम करे कि नाजी सलाउद्दीन अयूबी से ही तो नहीं मिल गया और उसने हमारा यही हश्र कराने के लिए ही तो खत नहीं लिखा था अगर ऐसा ही हुआ है तो हमें अपने जंगी मंसूबों में रद्द बदल करना होगा मुझे ये यकीन हो गया है कि इस्लामियों की तादाद कितनी ही थोड़ी क्यों न हो उन्हें हम आसानी से शिकस्त नहीं दे सकते जरूरी हो गया है कि उनके हुक्मरानों का और अस्करी क्यादत का जज्बा खत्म किया जाए हमने तुम जैसी लड़कियां अरबों के हरमों में दाखिल कर दी है तुमने बात फिर लंबी कर दी है मुबी ने उसे टोकते हुए कहा हम अपने घर में एक बिस्तर पर नहीं लेटे हुए के बड़े मजे से एक दूसरे को कहानियाँ सुनाते रहे हम दुश्मन के कैंप में कैद और पाबंद है बाहर संतरी फिर रहे हैं रात गुजरती जा रही है हमारे पास लंबी बातों का वक्त नहीं हमारा मिशन तबाह हो चुका है अब बताओ कि इन हालात में हमारा मिशन क्या होना चाहिए हम सात लड़कियां और छह मर्द हैं। हम क्या करें? एक ये के नाजी के पास जाए और उसके धोखे की छानबीन करे फिर किसे इत्तला दे तुम कहाँ मिलोगे मैं यहाँ से फरार हो जाऊंगा रॉबिन ने कहा लेकिन फरार से पहले स्केम उसकी नफरी और अयूबी के आइंदा आजाइम के मुतालिक तफसील मालूम करूँगा उस शख्स के मुतालिक हमें बहुत चौकन्ना रहना होगा इस वक्त इस्लामी कौम में ये वाहि शख्स है जो स्लेब के लिए खतरा है वरना इस्लामी खिलाफत हमारे जाल में आती चली जा रही है शाह लर्क कहता था कि मुसलमान इतने कमजोर हो गए हैं कि अब उनको हमेशा के लिए अपने पाँव में बिठाने के लिए सिर्फ एक हल्ले की जरूरत है मगर उसका ये आजम महज खुश फहमी साबित हुआ मुझे यार रह अयूबी की कमजोर रगे देखनी है और तुम्हें पांच आदमियों के साथ मिलकर सौडानी लश्कर को भड़काना और बगावत करानी है न्याय जरूरी यह है कि अयूबी जिंदा न रहे अगर वो जिंदा रहे तो हमारे उस कैद खाने में जिंदा रहे जहाँ वो उम्र की आखिरी घड़ी तक सूरज न देख सके और रात को आसमान का उसे एक भी तारा नजर न आए तुम पहले अपने खेमे में जाओ और अपनी छह लड़कियों को उनका काम समझा दो उन्हें खास तौर पर जहीन नशीन करा दो कि उस आदमी का नाम अली बिन सुफियान है जिसे इन रेशमी बालों शरबती आँखों और इतने दिलकश जिस्मों से ऐसा बेकार करना है कि वो सलाहुद्दीन अयूबी के काम का न रहे और अगर हो सके तो उसके और सलाहुद्दीन अयूबी के दरमियान ऐसी गलत फहमी पैदा करनी है कि वो एक दूसरे के दुश्मन हो जाए तुम सब अच्छी तरह जानती हो कि दो मर्दों में गलत फहमी और दुश्मनी किस तरह पैदा की जाती है जाओ और लड़कियों को मुकम्मल हिदायत देकर क्रिस्टोफर के पास पहुंचो। उसे मेरा सलाम कहना और ये भी कहना कि तेरे तीर को अयूबी पर आकर ही खता होना था अब इस गुना का कफारा अदा करो और जो काम तुम्हें सौंपा गया है वो सौ फीसद पूरा करो रॉबिन ने मूवी के बालों को चुन कर कहा तुम्हें स्लेब पर अपनी इज्जत भी कुर्बान करना पड़ेगी लेकिन खुदा यसु मसीह की नजरों में तुम मरियम की तरह होगी। इस्लाम को जड़ से उखाड़ना है हमने यरूशलेम ले लिया है मिस्र भी हमारा होगा। मोहतरम प्यारे नाजरीन दास्तान का चट्टा भाग मुकम्मल हुआ कोई गलती या शिकायत करनी हो तो प्लीज कमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। बेल आइकॉन ऑल पर करें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर वीडियो पहले आप तक पहुँचे मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में जजा खैरा Sou